बैठ जाएगा। सवेरे मोन को सर्विस करवा के हां रख दिया। हम्म पूरा मिस्त्री में बताऊं बता पूरे गोठली को छोड़ो है मोटो मतलब हां हां है मुझको मैं तो उनका जाऊं पहले साथ ही दुकान थी यानी कि मुझे नहीं कराची तो उड़े को शेरी तो नहीं होगा हमको तो छोड़ो ठीक से तो हमें गलत कर कोई तरह का मैं तो गलत कौन कही कहते